हे गुड मॉर्निंग गाइस। आज सुबह बहुत अच्छी धूप निकली है। उसके बाद मैंने फटाफट से रोटियां बनाई। मेरी रोटी चूल्हे पे बहुत अच्छी फूल रही थी एंड फूल जाती है अब। उसके बाद फिर मैं खेतों से सीमी लेके आई। फिर मैंने फटाफट से राजमा को कोरा। उसके बाद फिर मैंने फटाफट से बनाया खाना। मम्मी गई थी खेत में तो मैंने मम्मी के हाथ तक खाना बना लिया था। फिर अचानक से बारिश आ गई। मौसम बहुत अच्छा हो गया था, ठंडा ठंडा। उसके बाद मेरा कालू है, कालू को मैंने थोड़ा देर प्यार किया, इसको मैंने गुदगुदी लगाई, खुजली करी। उसके बाद फिर सो गया था ये। उसके बाद फिर मम्मी खेत से इस वाले खेत से चुकंदर लेके आई उठाकर, जो कि बहुत छोटू सा है अभी। उसके बाद फिर मैंने उसको धोया, साफ किया, फिर मैंने उसको काट कर दिया। मेरे हाथ में बहुत रेड रेड हो गया था, चुकंदर से खून बढ़ता है। फिर मैंने फटाफट से चावल रख दिए थे। उसके बाद फिर बाहर गई तो बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और बगल वाले पहाड़ में धूप धूप निकली हुई थी। फिर मेरा कालू सोया हुआ था। ये हमारे टमाटर हैं जो कि ख़राब हो गए हैं आजकल। फिर हमने सुबह इसमें दवा डाली। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर।